हेलो एवरीवन, दिस इज़ भारती सानल। वेलकम टू रामासा मेरे मम्मा की किचन, मेरे मन की आवाज़। आज मैं बनाने जा रही हूँ डोडी। ये कोल्ड और कफ़ के लिए एकदम रामबाण है। इस अगर किसी को कोल्ड और कफ़ हो उससे बहुत रिलीफ मिलता है, बड़ी जल्दी ठीक हो जाता है। विद इन 3 to 4 डेज़ अगर आप ये पियेंगे तो आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। 3-4 डेज़ में ही आपको बहुत रिलीफ लगेगा कोल्ड और कफ़ में। इसे बनाने के लिए मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, मैंने कैशू लिए हैं, आमंड्स लिए हैं। ये मैंने 2 स्पून इसमें बेसन लिया है, ये वाले स्पून मैंने लिए हैं। 2 स्पून इसलिए बिकॉज मैंने 2 लोगों के लिए बनाने हैं, तो इसलिए मैंने 2 स्पून। इनकेस अगर आपको 3 लोगों के लिए बनाना होता है तो आप 3 स्पून डालते। अगर एक जने के लिए बनाना है, सिंगल जने के लिए, तो आप 1 स्पून डालते हैं बेसन। और इसमें मैंने देसी घी लिया है और मैंने 2 कप्स, ये वाले कप जो है इसमें मिल्क लिया है। ये वाले जो कप है ये मैंने भर के मिल्क लिए हैं। सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ली है। आप कोई भी डीप पैन ले सकते हैं, मैंने इसमें सबसे पहले देसी घी डाला है। मैंने उतना देसी घी डाला है जिसमें मेरा जो बेसन है अच्छे से रोस्ट हो जाए। अगर आप बहुत ज़्यादा घी नहीं खाते तो बहुत कम भी मत डालिएगा, उतना डालिएगा एटलीस्ट इसमें आपका जो बेसन है अच्छे से ग्राम फ्राम जो अच्छे से रोस्ट हो जाए। मैंने शुगर भी ले रखी है। इस स्टेज पे मेरा घी अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं इसमें बेसन ऐड करूँगी। इस स्टेज पे मेरी जो गैस की फ्लेम है बिल्कुल स्लो ही है। मैं 2 लोगों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैं इसमें 2 स्पून मैंने बेसन ऐड किए हैं, विच इज़ ग्राम फ्लावर। बस अच्छे से रोस्ट करना है। अब ये मेरा जो बेसन अच्छे से रोस्ट हो गया है, अब मैं इसमें मिल्क ऐड करूँगी। I have added 2 cups milk in that because मैंने 2 स्पून इस पर बेसन ऐड किया था क्योंकि 2 लोगों के लिए मैं बना रही हूँ। 2 कप्स मैंने वो मिल्क ऐड किया है बिकॉज मैं 2 लोगों के लिए बना रही हूँ। और आपको एक जने के लिए बनाना है तो आप 1 कप इसमें मिल्क ऐड कर सकते हैं और 1 स्पून इसमें बेसन ऐड कर सकते हैं। अब इसमें एक बॉयल आने देंगे अच्छे से। इसी स्टेज में मैं इसमें शुगर भी ऐड कर दूँगी। आप शुगर एज पर टेस्ट ऐड करें। मैं 2.5 स्पून ऐड कर रही हूँ ये वाले, और 1/2 स्पून 1 मोर। आप एज पर शुगर एज पर टेस्ट ऐड करें। इस स्टेज पे मैं ड्राई फ्रूट्स कट कर लूँगी। एक बॉयल आ जाएगा तो हम इस डोडी को बंद कर देंगे। स्टेज पे देखिए इसमें बॉयल आ गया है डोडी में। मैं गैस ऑफ कर रही हूँ, बन गई है। स्टेज पे देखिए इट्स ओनली 1 बॉयल इज इनफ। अब मैं इस स्टेज पे मैंने ये जो ड्राई फ्रूट्स है पीसेस में कट कर दिए हैं। देखिए आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। अब मैं सारे ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर दूँगी। मैंने अब इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए हैं एज यू कैन सी। अब मैं इसे अब मेरी डोडी बन गई है। मैं इसमें कप्स में ट्रांसफ़र कर दूँगी एज यू कैन सी। देखिए डोडी बन गई है। ड्राई फ्रूट्स डाल के कितनी अच्छी लग रही है ये।